हल्की बारिश में आरव चुपचाप घर के बाहर खड़ा था। उसकी आंखें कुछ कह रही थीं। उसके हाथ में स्कूल का फटा हुआ बैग था जिसे वो बार बार देखकर चुप हो जाता था। माँ उसे देख रही थी, उसकी थकी हुई आंखें बेटे का हर दर्द समझ रही थी। थोड़ी देर बाद माँ ने बिना कुछ बोले अपनी पुरानी चप्पल उसके सामने रख दी। अगर आपकी माँ ने भी कभी अपने दर्द को छुपाकर आपको आगे बढ़ाया है तो वीडियो को एक लाइक करें और अपनी माँ के लिए कमेंट में लाल दिल भेजें।